और भाई आज मैं कैमरे के पीछे हूँ क्योंकि यहाँ पे कोई कैमरा पकड़ने वाला है नहीं। तो ये भाई छोटा सा एक गोडाउन है, तो जिसके अंदर हम स्टॉक का माल रखते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। आज मैं सिर्फ आपको ना जो एयर कैप होते हैं, मतलब कान की पट्टी होती है, वो दिखाऊंगा। और वूलन हेयर बैंड समझ लो, और हेयर के माठा पत्ती समझ लो। भाई अलग अलग नाम है इसके, बहुत सारे तरीके के। तो मैं पहले आपको ना एक पीस खोल के दिखाता हूँ। ये देखो भाई, ये देखो भाई, क्वालिटी वगैरह वाइज बहुत अच्छा है। और प्राइस जो होने वाला भाई 20 रुपीज़ होने वाला है। ये वुलन में है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हो। बाकी इसके अंदर मैं आपको कलर वगैरह दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देख रहे हो भाई, कितने अलग अलग कलर होते हैं इसके अंदर। और ये 300 पीस का कार्टून होता है। तो लेकिन जितने आपको लेने हैं ना, 2-3 डिज़ाइन और दिखा देता हूँ भाई। कहीं बोले भैया आपने वीडियो में डिज़ाइन ये दिखाया और ये दिखाई नहीं इसके अंदर। ये डिज़ाइन भी देख लो आप, ठीक है। और ये डिज़ाइन भी होता है, ये एकदम क्या सिंपल डिज़ाइन होता है, एकदम प्लेन। और ये और देखने और निकालने की कोशिश करता हूँ मैं आपके लिए भाई कलर वगैरह। कलर तो देखो भाई, सारे कलर अलग अलग हैं। कलर इसके अंदर सारे बेहतरीन होते हैं, मतलब सारे रनिंग कलर होते हैं, ठीक है। और ये आप देख लो भाई, सब अलग अलग हैं। ये देखिए, ये कॉफ़ी वगैरह सब कलर अलग अलग होते हैं। तो और बाकी एक आपको मफलर वगैरह दिखा देता हूँ। ये देखो भाई, ये मफलर है, ठीक है। ये 30 रुपीज़ में है और ये काफ़ी अच्छा होता है भाई क्वालिटी वाइज और ये सब। और इसकी MRP आप देख लीजिए, एक ये देखिए। और ये आपको सिर्फ 30 रुपीज़ में मिलने वाला है। इसकी लेंथ देखिए आप, एक ये देखो, ये 2 साइड हो रखा है इस टाइम पे, ठीक है। ये देखो, और हर बार में मतलब ये कलर, मतलब जो इसकी लाइनिंग है ना, वो आपको अलग अलग मिलने वाली है भाई। जितने भी होंगे ना, जितने भी आपके पास पीस भेजूंगा, उन सब में ना आपको लाइनिंग ना हमेशा अलग अलग मिलने वाली है। देखो भाई, इसकी अलग है, फिर इसकी भी अलग है, इसकी भी और इसकी भी। तो इस तरीके से आपके पास अलग अलग जाने वाले हैं। और भाई बस फ़िलहाल की वीडियो के लिए इतना ही। और बाकी आप को मैं एक इंस्टाग्राम का लिंक दे रहा हूँ नीचे, उस पे जाके मुझे फॉलो करो। और कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन के नीचे मिल जाएगा। और डिस्क्रिप्शन में एड्रेस वगैरह जो भी है, कहाँ की लोकेशन है और कहाँ पे है, वो सब आपको मिलने वाला है।